आ चुके हैं फिर से और एक अपकर्ली पिस्तौल वाली वीडियो। ठीक है, इसमें बस अब देखो यार, अगर मैंने पिस्तौल से बंदे मार देना बस अब लाइक करो। ठीक है, ये ठहरे सामने बंदे, चलो आ जाओ बेटा, चलो ये लो जी, आराम से 1v2 होकर पिस्तौल से आप बंदे मार सकते हो। बस आपको क्या करना है, बस आपको हेड कनेक्ट करनी, बस एक बार हेड कनेक्ट हो गया ना तो ऐसे ही आपकी हो जाएगी 1v2। ठीक है, मेरी जो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दिया करो, कमेंट शेयर कर दिया करो, सब्सक्राइब कर दो जल्दी से जल्दी। तो यार ये जो घर है ना, घर के ऊपर एक बंदा है, मैंने सोचा यार और एक बार पिस्तौल से आप लोग मारते, क्या पता आप लाइक ही कर तो करते ना। ये लो ठेलो, एक ही हेड में बंदा मर गया। ठीक है जी, अच्छी लगे तो लाइक कर दिया करो जी जल्दी से जल्दी।